अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? अच्छा जी, अज आप ना रूसी ट्रैक्टर की एक जनरल मेंटेनेंस आ ते एदियां ब्रेकां सीगा मसला ते वो खोलते पे जी। तो वो इंशाल्लाह तुहानूं दिखाने किदां ब्रेकां खोली दियां एदियां ते मज़ीद होर जिन्नी इन्फॉर्मेशन होगी रूसी के बारे इंशाल्लाह तुहानूं शेयर करांगे। तो तुसीं साडा चैनल सबसक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो सारे दोस्तों। बाकी होर दी जर्नल सर्विस वगैरह इंशाल्लाह करते हैं। लो जी, ब्रेक होजिंग यदि खुल गई है तो यदि होजिंग ओपन हो गई है। तो यह देखो जी, मेरी शॉप ये मुकम्मल खुल गया जी। तो इंशाल्लाह इनू भेज दें अपना खराब है तो सेटमेंट करा के इंशाल्लाह फिटिंग की वीडियो करना शेयर करा। लो जी, इंशाल्लाह इन्हू भेज दें जी खराब तो अल्लाह खैर करे। फिर फिटिंग की वीडियो बनावांगे जी। ठीक हो गया जी, अल्लाह हाफिज़।